दोस्तों जब भी गाड़ी हम चलाते हैं तो इसमें से जैसे आगे से एक खड़खड़ आवाज़ आती है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो नंबर प्लेट का पट्टी होता है दोस्तों, देखिए यहाँ पे टूटा हुआ है, यही चीज़ दोस्तों आवाज़ करता है। ठीक है, जब भी हम चलाते हैं तो ये वाइब्रेट करता है दोस्तों, तो ऐसे आवाज़ करता है। ठीक है दोस्तों, बाकी इस नया पट्टी को नया लगवा दीजिए, सही हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, या वेल्डिंग करवा दीजिए, जैसे आपके पास इतना नहीं होगा तो वेल्डिंग करवाना पड़ेगा दोस्तों। नहीं आपके पास अनलेवल रहेगा तो नया डलवा दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, आवाज़ बंद हो जाएगा। आवाज़ आ रहा था। जब भी आप गड्ढे गुड्ढे में चलाएँगे दोस्तों गाड़ी, या प्लेन जगह पर चलाएँगे तो वाइब्रेट करता है, तेज़ करता है। ठीक है दोस्तों।